पूरी तुम्हारी जो ब्लड लाइन थी ना, जो तुम्हारी पुश्ते थी, उन लोगों ने जो आज तक नहीं किया ना, तुम्हें वो करना है। पूरे खानदान में तुम्हें ऐसा इंसान बनना है जो सब लिमिट्स तोड़ने वाला हो। तुम्हारे रिश्तेदार सोचने का मजबूर हो जाए कि कर क्या रहा है ये बंदा। ऊपर से जो तुम्हारी पुश्ते तुम्हें देख रही हो ना, वो भी बोले कि चलो कोई तो है जिसने हिम्मत की इम्पॉसिबल को पॉसिबल करने में। जब ऐसा होगा ना भाई, तब असली मजा आएगा। ये ऐसे घिसे पीटे जॉब के पीछे अपने जूते घिसवा कर नहीं। So get out of your comfort zone and work hard to make it possible.